देश और दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं। मुंबई में अगले 24 घंटे तेज़ बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, जिसके चलते सभी स्कूलें बंद कर दिए गए हैं। यहां तक कि जो बच्चे आज स्कूल पहुंच गए हैं उनको वापस घर भेजा जा रहा है। मौसम विभाग की ओर से ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, जिसका मतलब है तेज़ बारिश होने की आशंका है। मौसम विभाग ने अगले 2 दिनों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने अलर्ट के बाद बीएमसी ने बयान जारी किया। इसमें कहा गया कि आज सभी स्कूलों को बंद किया जा रहा है और प्रिंसिपलों से आग्रह किया कि बच्चों को घर तक सुरक्षित पहुंचाया जाए। साथ ही मुंबई का जनजीवन भी अस्त व्यस्त है। लोकल ट्रेनों से लगातार एक्सप्रेस ट्रेनें और फ्लाइट तक की रद्द की जा चुकी है और निचले हिस्सों में कई जगह पानी का भराव होने से लोगों को परेशानी हो रही है। आने जाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, ऐसी ही जानकारी पाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।